हेलो एवरीवन, दिस इज नेहा हियर एंड वेलकम टू हेल्थ ग्रूमिंग लाइफस्टाइल। दोस्तों, आज हम एक योगिक प्रैक्टिस करेंगे जो चक्कर आने की प्रॉब्लम, साइनस संबंधी अगर प्रॉब्लम है वो ट्रीट करेगी। आंख, नाक, कान और इवन जो गले का संक्रमण होता है, थ्रोट इन्फेक्शन होता है, वो भी इस योगिक टेक्निक को यूज़ करके आप ठीक कर सकते हैं। आंख संबंधी संक्रमण या फिर जो नाक के आसपास की जो प्रॉब्लम्स होती हैं, खासकर जो साइनस की संबंधी प्रॉब्लम होती है, उनको ट्रीट करने में बहुत मददगार है। तो आज के इस वीडियो में हम एक मुद्रा प्रैक्टिस करेंगे जिससे आप इन सभी तरह की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो मैं शुरू करूं उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना विद ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन, सो दैट जितनी भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन इस चैनल की आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो दोस्तों, ये जो हम मुद्रा प्रैक्टिस करने वाले हैं इसका नाम है षणमुखी मुद्रा या फिर क्लोजिंग द 7 गेट्स। हमारे आँख, नाक, कान और ये जो मुंह है वो सब इससे एक तरीके से क्लोज हो जाते हैं जब आप ये मुद्रा प्रैक्टिस करते हैं। अब इस मुद्रा को प्रैक्टिस करने के लिए सबसे पहले तो आपको सिद्धासना या सिद्ध योनि आसना में कुछ इस तरह से आ जाना है। सिंपली जो ये सुखासन है आप उसमें बैठ सकते हैं। फिर अपने हथेलियों को अपने घुटनों पर इस तरह से आपको कुछ रखना है और पूरी बॉडी को रिलैक्स करना है। लंबी सांस भरते हुए फिर सांस छोड़ें। पूरी बॉडी को रिलैक्स करने के बाद अब अपने हाथों को मुंह के सामने लाना है और जो एल्बोज हैं वो साइडवेज पॉइंटेड रहेंगी इस तरह से। अब अपने दोनों कानों को अंगूठे से बंद करना है। जो तर्जनी उंगली है उससे आँखों को, जो नाक है उसके पास आपको अपनी मध्यमा उंगली इस्तेमाल करनी है और होठ के ऊपर और नीचे अनामिका और कनिष्ठिका यानी जो आपकी रिंग और जो लिटिल फिंगर है उससे बंद कर लेना है इस तरह से। आप कान जब अंगूठे से बंद करेंगे तो ज़्यादा प्रेस नहीं करना, नॉर्मली आपको बंद करने हैं। और फिर हमने श्वसन करना है, हमने ब्रीदिंग करनी है। पहले हम नॉर्मल ब्रीदिंग करेंगे और इसमें आपका जो ध्यान है वो आपकी जो मध्यमा उंगली है जिससे आपकी नोज बंद होगी और खुलेगी, वो ध्यान करना है। तो सांस भरना है, पहले इनहेल और एक्सहेल करना है। इनहेल देन एक्सहेल। अब अपने नासिका छिद्र यानी आपकी नॉस्ट्रल्स हैं उससे आपको वहाँ पे आपका कंसंट्रेशन होना चाहिए। तो इनहेल करेंगे और अब क्या करना है, इनहेल करने के बाद सीधे अपने नासिका छिद्रों को बंद कर लेना है और ब्रेथ को होल्ड करना है, यानी अपनी सांस को रोककर इस तरह से रखना है और मध्यमा उंगली से दोनों नासिका छिद्रों को बंद कर लेना है। फिर छोड़ देंगे। फिर उसके बाद हमें एक्सहेल करना है। ऐसा करना है दोस्तों जितना देर आप अपनी ब्रेथ को होल्ड कर सकते हैं। योगा की भाषा में इसे कुंभक कहा जाता है, जब तक आप अंदर कितनी देर तक अपनी सांस को रोक कर रख सकते हैं। ऐसा करने से आपके फेफड़े भी मजबूत होते हैं। जितना देर आप सांस को रोक कर रखेंगे, जब नासिका छिद्रों को बंद करेंगे तो आपको अपनी मध्यमा उंगली को ऐसे प्रेस करना है और बंद कर देना है, जिससे आपकी सांस जो है पूरी तरीके से अंदर जो है होल्ड हो जाएगी। उसे आपको रोक कर रखना है। तो चलिए, एक्सहेल कर दिए। ऐसे कितनी देर तक आप कर सकते हैं? रोज़ डेली 5 से 10 मिनट से आप करेंगे, आप देखेंगे धीरे धीरे आपका जो ड्यूरेशन है वो इंक्रीज़ होता जाएगा। तो शुरुआत में बस इतना ध्यान रखना है, कान जब आप बंद करें तो ज़्यादा प्रेस ना करें अंगूठों से, आँखों को भी उंगलियों से ज़्यादा प्रेस नहीं करना, बड़ी जेंटली अपनी उंगलियों को चेहरे पर रखना है। ये आपने दोस्तों प्रैक्टिस करनी मुद्रा, इसे कहते हैं षणमुखी मुद्रा, क्लोजिंग द 7 गेट्स। इसे जब आप दोस्तों प्रैक्टिस करेंगे तो सुबह का समय और शाम का समय बहुत लाभदायक है। डेली 5 से 10 मिनट करें शुरू में जो बिगिनर्स हैं, फिर धीरे धीरे अवधि बढ़ाकर आप इसकी 30 मिनट्स तक कर सकते हैं। बहुत फ़ायदा करती है ये मुद्रा। जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो क्या इफ़ेक्ट होता है, ये जब प्रैक्टिस करेंगे तो आप खुद ही आप महसूस कर पाएंगे। जो हमारे चेहरे की मसल्स हैं उनकी मसल्स और नर्व्स को बहुत ही ज़्यादा विश्रांति प्रदान करते हैं, यानी बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन महसूस कराएगा। आपके चेहरे पे जो झुर्रियाँ होती हैं वो भी कम होती हैं
उम्र के बढ़ने के असर को भी ये कम कर देता है। इससे और क्या फ़ायदे होते हैं, आपके चेहरे की मसल्स के आसपास जितने भी ऑर्गन्स होते हैं, जैसे आँख, नाक, कान, जितने भी, वो सब भी प्रभावित होते हैं। आपकी आँख संबंधी कोई प्रॉब्लम है, नाक संबंधी कोई प्रॉब्लम है, कान, और यहाँ तक कि हमारा जो गला होता है, यहाँ पर फ़र्क ये पड़ता है कि जैसे ही आप सांस रोकते हैं तो ये बहुत ज़्यादा स्टिमुलेट हो जाता है। थ्रोट इन्फेक्शन है या गले के संक्रमण है, उनसे भी छुटकारा मिलता है अगर आप इसे नियमित तौर पर बड़ी सावधानी पूर्वक प्रैक्टिस करते हैं। इस योग मुद्रा को प्रैक्टिस करने से डिजीनेस संबंधी प्रॉब्लम खत्म होती है, साइनस संबंधी प्रॉब्लम खत्म होती है। हमारा जो एक्सटर्नल और इंटरनल वर्ल्ड यानी हमारी अंतर आत्मा, यानी हमारा खुद का जो आंतरिक जो स्थिति है और बाहरी जो कुछ एक्सटर्नल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, उनके बीच में एक मेंटल बैलेंस क्रिएट करता है, मेंटल स्टेबिलिटी लाने का काम करता है ये। इसमें एक और चीज़ ध्यान देने की है, जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो सांस रोककर आपको अपना ध्यान कहाँ केंद्रित करना है, आपको ध्यान केंद्रित करना है बड़ी ही सटल साउंड्स पर, यानी जो सूक्ष्म ध्वनियाँ हैं जो सुनाई नहीं देती, लेकिन धीरे धीरे जैसे आपका कंसंट्रेशन सांस को रोकने के बाद जो बनेगा वो आपका उन ध्वनियों पे जाना चाहिए, उन साउंड्स की तरफ जाना चाहिए। बहुत ही सूक्ष्म होती हैं, वो एकदम से सुनाई नहीं पड़ती, वो आपके चक्रों से संबंधित, आपकी शारीरिक जो संवेदना है उनसे संबंधित होती हैं। तो उन पर आपको ध्यान केंद्रित करना है। धीरे धीरे आपकी दक्षता हो जाएगी इस मुद्रा को प्रैक्टिस करने में। ये मुद्रा किसको प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए, उन लोगों के लिए जो डिप्रेशन से जूझ रहे हैं। अगर आप डिप्रेशन में या किसी भी तरह की ऐसी मेंटल कंडीशन है तो आपको ये मुद्रा नहीं प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो दोस्तों, ये सब कुछ था आज के वीडियो में षणमुखी मुद्रा। इस मुद्रा को जरूर प्रैक्टिस करें, इसके लाभ उठाएं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। इससे मेरी मोटिवेशन अप रहती है, जिससे मैं और भी इसी तरह के वीडियोज़ आपके लिए लाती रहूँ। और इस वीडियो को और भी लोगों से शेयर कीजिए, जिससे उनको भी इसकी बेनिफिट मिल सके। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन के साथ, क्योंकि यहाँ पर आपको हेल्थ और लाइफस्टाइल संबंधी इसी तरह की वीडियोज़ मिलती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ फिर आप सभी से एक नेक्स्ट वीडियो में विद समथिंग इनोवेटिव। टिल देन, बाय बाय एंड लव यू ऑल।
इसको प्रैक्टिस करने से डिजीनेस यानी चक्कर आने की संबंधी, इस योग मुद्रा को प्रैक्टिस करने से डिजीनेस संबंधी प्रॉब्लम ख़त्म होती है, साइनस संबंधी प्रॉब्लम ख़त्म होती है। फिर हमारा जो एक्सटर्नल और इंटरनल वर्ल्ड यानी हमारी अंतर आत्मा, यानी हमारा खुद का जो आंतरिक जो स्थिति है और बाहरी जो कुछ एक्सटर्नल एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनके बीच में एक मेंटल बैलेंस क्रिएट करता है, मेंटल स्टेबिलिटी लाने का काम करता है। ये मेंटल स्टेबिलिटी लाने का ये काम करती है ये मुद्रा। एक अवेयरनेस और जागरूकता भी प्रदान करती है मुद्रा। तो षणमुखी मुद्रा ज़रूर प्रैक्टिस करें, इसके लाभ भी पाएँ। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक शेयर करना मत भूलिए। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया हो तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, जिससे मेरी मोटिवेशन आप हो और भी मैं इस तरह के वीडियो लाती रहूँ और भी मैं इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोज़ आपके लिए बनाती रहूँ। साथ ही साथ इस वीडियो को और भी लोगों से शेयर कीजिए जिनसे उनको भी इसकी हेल्प मिल सके।